दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बच्चे की नाक का बंद हो जाना या बच्चे की नाक सोते समय बंद हो जाती है या बच्चे को जुकाम हो गया जिसके कारण बच्चे ने दूध पीना कम कर दिया है। साथ ही दोस्तों बच्चे को निमोनिया होना, पसलियाँ चलना या छाती अंदर धसकना। तो दोस्तों इन सभी की बात कर रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं पवन वशिष्ठ NICU स्टाफ आपका स्वागत करता हूँ शिशु केयर नॉलेज में। दोस्तों सर्दियाँ आ गई हैं, आप जानते हैं सर्दियों में बच्चे को अक्सर सर्दी लग जाती है या कई बार नाक सूख जाती है। दोस्तों सर्दी में ऐसा क्यों होता है, सबसे पहले जान लेते हैं बच्चे की नाक सूख जाना, यानी कि बच्चे की नाक में चीपर्स या म्यूकस जम गया है, नोजी जम गई है। तो ये क्यों होता है दोस्तों? सर्दियां आती हैं तो सर्दियों के साथ साथ जो हवा होती है वो नम नहीं रह पाती है, शुष्क हो जाती है, जिसकी वजह से बच्चे की नाक के चीपर्स सूख जाते हैं। बच्चे की नाक सूख जाने के कारण बच्चे की नाक से आवाज़ आनी शुरू हो जाती है। दोस्तों इस शुष्क हवा के कारण ही आपने देखा होगा दोस्तों हमारे हाथ पैर व मुंह भी फट जाते हैं ड्राई एयर के कारण। तो दोस्तों सबसे पहले आपको नमी का ध्यान रखना है, यानी कि जिस कमरे में आप बच्चे को रख रहे हैं उस कमरे में नमी को बनाए रखना है। इसके लिए हम क्या क्या कर सकते हैं दोस्तों? सबसे पहले हम एक अच्छे ह्यूमिडिफायर का यूज़ कर सकते हैं जो बच्चे जिस कमरे में बच्चा है उस कमरे की नमी को ठीक कर दें। यानी कि बच्चे की यदि नमी वाले स्थान पर हम रखेंगे जिस हवा में नमी की अच्छी मात्रा है तो बच्चे की नाक के जो म्यूकस सूख चुके थे वो नम होकर बाहर आने शुरू हो जाएंगे। दूसरा दोस्तों, यदि आपके पास ह्यूमिडिफायर नहीं है तो आप गर्म पानी रख लीजिए किसी बड़े बर्तन में और कमरे के अंदर रख दीजिए गर्म पानी करके। तो उससे क्या होता है कि जो भाप उठती है उस भाप से कमरे की नमी मेंटेन हो जाती है, यानी कि नमी की मात्रा कमरे में बढ़ जाएगी, जिससे कि कमरे की नमी बढ़ने से बच्चे की नाक में जो म्यूकस जमा हुआ था, सूख गया था, वो नम होकर बाहर आ जाएगा। अगर ये सब करने में समस्या है दोस्तों तो आप ह्यूमिडिफायर का के साथ साथ आप नेबुलाइज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आपके पास भाप लगाने की मशीन है यानी कि नेबुलाइज़र है तो उसमें आप नॉर्मल वाटर डाल दीजिए और उससे आप भाप दीजिए बच्चे को। तो उससे होगा क्या कि उसकी नोजी जो जमी हुई थी वो नम होकर बाहर आने लगेगी दोस्तों। इसके साथ ही दोस्तों इतना करने के बाद भी बच्चे की नाक बार बार सूख जाती है तो आप अपने बच्चे के डॉक्टर से सलाह करके नॉर्मल सलाइन ड्रॉप जो बिल्कुल सुरक्षित होती है वो आप बच्चे की नाक में डाल सकते हैं, जिससे कि सुबह शाम आप एक एक ड्रॉप दोनों नाकों में डाल दें और बच्चे की आप देखेंगे नोज सॉफ्ट होनी शुरू हो जाएगी और बाहर आनी शुरू हो जाएगी जो नाक के अंदर जमी हुई थी। तो इस स्थिति में नॉर्मल सलाइन ड्रॉप डालना भी सुरक्षित होता है दोस्तों, जो डॉक्टर की सलाह से आप डाल सकते हैं। दोस्तों उसके बाद बात कर लेते हैं जुकाम हो जाना है। दोस्तों सर्दियों में बच्चे को सर्दी लगने का कई बार जुकाम देखने को मिलता है। अगर बच्चे को जुकाम हो गया दोस्तों तो उस स्थिति में भी आप भाप दें तो उस भाप देने से ज़्यादातर मामलों में आराम हो जाता है दोस्तों। यदि नहीं हो रहा है तो आप 72 घंटे इंतजार कीजिए और बच्चे को 72 घंटे में अगर फीवर भी आने लगा है तो आप चिकित्सक से सलाह लें, यानी कि चिकित्सा उपचार बच्चे का लें। बच्चों के डॉक्टर को आप बच्चे को दिखाएं जिससे कि बच्चे को समय से उपचार मिल सके। अब बात कर लेते हैं दोस्तों बच्चे की छाती धसकना, पसलियाँ चलना, कि रात में अचानक से पसलियाँ चलने लगी हैं या बच्चे ने निमोनिया हो गया या दूध पीना छोड़ दिया। ऐसे कोई भी सिम्टम यदि आपको दिखाई दे रहे हैं दोस्तों कि बच्चा नथुने फुलाकर सांस ले रहा है या बच्चे बहुत जल्दी से सांस ले रहा है या बच्चा करहा रहा है, ऐसा कोई भी लक्षण यदि आप देख रहे हैं तो ये लक्षण अच्छे नहीं होते दोस्तों, डेंजर साइन है ये सारे ही। अगर ऐसी स्थिति उत्पन्न हो रही है तो आप तुरंत ही चिकित्सक से सलाह लें एज सून एज पॉसिबल, जब तक भी पॉसिबल हो अपने बच्चों के डॉक्टर को दिखाएं जिससे कि बच्चे का उपचार समय से हो सके। यदि रात का समय आप नहीं पहुंच पा रहे हैं तो आप कोशिश करें कि उसका बच्चे का जो नोज़ है वो क्लीन रहे और उसका एयरवे क्लियर रहे, जिससे कि बच्चे को सांस लेने में घुटन ना हो, क्योंकि ऐसी स्थिति में सांस लेने में घुटन होने पर बच्चे की जान को खतरा पैदा हो सकता है। यदि बच्चे ने दूध पीना छोड़ दिया है तो दूध सटकवाने में बच्चे को दिक्कत हो रही है तो दूध पिलाने की कोशिश भी ना करें, जिससे कि बच्चे का एयरवे साफ रहे। यदि आप ऐसी स्थिति में दूध पिलाने की कोशिश करेंगे तो कई बार दूध का फंदा लग जाता है और ऐसी स्थिति में बच्चे की जो एयरवे होता है वो ब्लॉक हो जाता है, वहाँ पे बच्चे को घुटन हो सकती है। तो दोस्तों ऐसी स्थिति में दूध ना पिलाएं।
कोशिश करें एयरवे क्लियर रहे, यानी कि उसके सांस वाला एरिया साफ रहे, जिससे कि बच्चों को सांस सुगमता से आती रहे और जल्दी से जल्दी आप अपने बच्चे को डॉक्टर को दिखाएं। तो आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। नमस्कार दोस्तों।